हेलो गाइस, हमारा पीसी ख़राब हो गया था। इसके लिए हम आए थे पीसी को रिपेयरिंग कराने के लिए, लेकिन शॉप वाले ने बोला पीसी को 1 से 2 दिन लगेगा रिपेयर होने के लिए। इसलिए हम उस शॉप पे पीसी को रिपेयरिंग के लिए छोड़ देते हैं। और क्या आपका भी पीसी कभी ख़राब हुआ है, कमेंट में ज़रूर बताना। और हमारे वीडियो देखने के लिए हमारे आईडी को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हम चलते हैं हमारी घर की ओर। और वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना। और ऐसी धूप पड़ रही थी कि वीडियो बनाना भी मुश्किल हो गया था। वीडियो पसंद आए लाइक करना ना भूले। राधे राधे।